नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना जे.आर. सिंह और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल JMJK कार डॉक्टर। दोस्तों, ये जो कार आप देख रहे हैं ये हुंडई की वर्ना कार है और इसमें एक्चुअली जो है ये इसका जो है हमने पूरा इंजन जो है ओवरऑल किया है। और जैसा कि आप देख रहे हैं इसका जो है मैं नज़दीक से भी जो है आपको दिखाता हूँ। ये देखिए पूरा प्रॉपर, ना कोई हंटिंग है ना कोई किसी तरीके का कोई इसमें जो है नॉइज़ है और बहुत ही अच्छी जो है ट्यूनिंग जो है इंजन की आई है। और हम लगभग इंजन सभी गाड़ियों के करते हैं। ओके, थैंक यू फॉर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। जय हिंद, जय भारत।